हेलो फ्रेंड्स, मैं फिर से आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए, थंबनेल से तो आपको पता ही हो गया थोड़ा सा। तो चलिए हम बनाते हैं आज। ये देखिए, हमने लिया है यहाँ पर रुई मच्छी, जो रोहू फिश। यहाँ पर हमने 1.5 किलो के करीब लिया है। ये छोटा साइज़ का ही हमने लिया है क्योंकि उसमें टेस्ट ज़्यादा ही होगा। और यहाँ पर देखिए, हमने लिया है आलू, प्याज, अदरक और हरी मिर्च, टमाटर। क्वांटिटी मैंने लिख कर दे दिया है फ्रेंड्स, चेक कर लेना। और ये पूरी रेसिपी हम मस्टर्ड ऑयल में बना रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले हमें क्या करना है, आलू को डीप फ्राई करना है, पूरा ब्राउन कलर करके इस तरह से आप फ्राई कर लीजिए। तो चलिए मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ। तो उधर देखिए फ्रेंड्स, मैंने बिठा दिया है, आलू फ्राई हो रहा है। तो इसको हम पीस लेते हैं। यहाँ पर हमने जो अदरक, प्याज और हरी मिर्च आपको दिखाए हैं पहले, उसी को हम पीस लेते हैं। चलिए मैं स्किप करके आपको दिखा रही हूँ, उसी का पेस्ट देखिए ये। और टमाटर को हमें उसी तरह स्लाइस में ही रखना है, इसे पीसना नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब ये मसालों में भी देखिए, हमने यहाँ पर लिया है ज़ीरा, धनिया, हल्दी और आपका ज़ीरा पाउडर भी लिया है। और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार दीजिए। फिर भी मैंने यहाँ पर क्वांटिटी लिख कर दे दिया है, आप चेक कर लेना, ठीक है फ्रेंड्स। चलो देखो, ये हमारा आलू फ्राई हो ही चुका है। मैं स्किप करके आपको दिखा रही हूँ, नहीं तो वीडियो मेरा लंबा हो जाएगा। चलिए अब इसमें हम पहले इसको तेल में दे देते हैं, ज़ीरा को देखिए फ्रेंड्स। और यहाँ पर मैंने 2 तेज पत्ता भी ले लिया है। तो पहले ज़ीरा को दे देते हैं, उसके बाद हम इसमें तेज पत्ता दे देंगे। तो इसको फ्राई हो जाने के बाद हम मसाला देखिए किस तरह से कसते हैं। देखिए इसका चटकना जब बंद हो जाए तब इसमें हम तेज पत्ता डाल देंगे। तो फ्रेंड्स चलिए, जब तक ये फ्राई होता है थोड़ा सा मैं आपसे बातें कर लूँ। फ्रेंड्स, मेरा गला सुनकर आपको पता ही चल रहा है, मुझे थोड़ा सा सर्दी लग गया है। तो आप मुझे इसलिए क्षमा कर देना, आवाज़ थोड़ी सी भारी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आपको तो ये सुनना ही होगा। और फ्रेंड्स, मैं जानती हूँ मेरी फ्रेंड्स ज़रूर ये मुझे क्षमा कर देंगे। और मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ ही दिनों में ठीक हो जाऊँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारा फ्राई हो ही रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये हमारा हो चुका है। वो जो पेस्ट हमने बना के रखे थे, अदरक और प्याज, हरी मिर्च, इसका जो पेस्ट हमारा था उसको हम इसमें मिक्स कर देते हैं। तो इसको भी अभी फ्राई करना है। तब तक फ्रेंड्स फ्राई करना है, कब तक, जब तक इसमें ऑयल ना छोड़ दे। ये पूरी अच्छी तरह से फ्राई होना चाहिए। इसमें फ्रेंड्स मैंने लहसुन नहीं डाला है, लहसुन हमें नहीं चाहिए। तो चलिए इसको हम कस लेते हैं पहले। फ्रेंड्स, मैं एक बात हमेशा बोलती हूँ, आप अगर मसाला अच्छी तरह नहीं कसोगे तो उसमें खाने में कोई भी टेस्ट नहीं आएगा। मसाला का जो कच्चापन है वही उसी का बास आएगा और खाने में कोई टेस्ट नहीं आएगा। कलर दिखने से ही नहीं होता है, खाने में भी टेस्ट आना चाहिए। और जो हमने यहाँ पर बाकी मसाला लिया हुआ था, देखिए इसको भी हम अभी मिक्स कर देंगे इसमें। और इसके साथ मिक्स जब ये हो जाए, लास्ट में हम इसमें हमारा जो टमाटर रखा हुआ है उसको हम ऐड कर देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आप देखिए मैं किस तरह से इसको फ्राई करती हूँ। और फ्रेंड्स एक बात देखिए, मेरा हाथ नॉब पे ही है, गैस के नॉब पे ही रखा है मैंने, कभी हाई कभी लो, इसी तरह से आप इसको कसिए। जब
मीडियम फ्लेम में ही आप कर सकते हो। अगर ज़्यादा हो जाए तो फिर लो कर दीजिए। अभी टमाटर भी मैंने ऐड कर दिया है। अब टमाटर जब तक इसके साथ पूरी तरह से मिक्स ना हो जाए, मतलब पूरी तरह से टमाटर गल ना जाए, तब तक हमें इसको कसना है, इसको पकाते रहना है। और देखिए अभी टमाटर मैं आपको स्किप करके दिखाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, टमाटर पूरी तरह से मसालों के साथ मिक्स हो चुका है। चलिए और कुछ देर तक इसको पका लेते हैं। उसके बाद देखिए मैं क्या करती हूँ। अब चलिए फ्रेंड्स, हमारा जो फ्राई किया हुआ आलू है, आलू को हम इसके साथ मिक्स कर देते हैं। इसको कुछ देर तक इसके साथ मिला के, सॉरी फ्रेंड्स, इसके साथ मिला के फिर इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी फ्रेंड्स मैं बता रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग टू योर चॉइस, आप अपने हिसाब से ही पानी इसमें ऐड कीजिए, क्योंकि आपको कितना कड़ी चाहिए वो आप अपने हिसाब से इसलिए पानी डालिए। यहाँ पर मैंने 3 गिलास करीब डाला है, जो जितने हमें चाहिए थे, क्योंकि इसका गाढ़ा नहीं होता है, पतला ही आप इसका बनाइए कड़ी, तो ही ठीक रहेगा। तो फ्रेंड्स चलिए इसको थोड़ा सा हम इसको पका लेते हैं, उसके बाद पानी हम ऐड करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए पूरी तरह से आप देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, पूरी तरह से हमारा मसाला पक चुका है। अब हम इसमें धीरे धीरे पानी ऐड कर रहे हैं। जितने हमें चाहिए उतने ही पानी हम इसमें ऐड कर रहे हैं। एकदम गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, एकदम पतला भी नहीं होना चाहिए, तो उस हिसाब से आप पानी ऐड कर दो। उसके बाद अब ढक्कन लगा के फ्लेम को हाई कर दो। चलिए फ्रेंड्स, तो मैंने ढक्कन लगा दिया है। अब देखते हैं कुछ देर में। अब फ्रेंड्स चलिए, हमारा 5 मिनट हो चुका है। देखिए इसमें बॉयल भी आ चुका है। अभी हमें ये जो फ्राई किया हुआ मछली रखे हुए थे उसको इसमें हम ऐड कर देंगे। उसके बाद कुछ देर पकाएंगे। चलिए इस मछली को इसमें हम दे देते हैं। देखिए आलू भी एक बार चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। मछली देने के बाद कुछ देर तक ही हमें पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। आप सोच रहे हो फ्रेंड्स कि मैं एक एक करके क्यों दे रही हूँ। फ्रेंड्स सावधानी भी बरतना पड़ता है, क्योंकि देखिए आप एक साथ पूरा कटोरा उलट के इसमें दे दोगे तो उसके छींटे पूरे बदन में आ जाएंगे, फिर आप जल सकते हो। तो इसलिए धीरे धीरे कोई भी काम धीरे धीरे कीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से कीजिए। तो फ्रेंड्स सारे के सारे मछली मैंने डाल दिया है इसमें, और आप देख रहे हो कितनी अच्छे से ये हो रहा है। और फ्रेंड्स चलिए इसको कुछ देर के लिए मैं पकने देती हूँ, उसके बाद हम इसको आपके सामने दिखाएंगे। चलिए फ्रेंड्स 2-3 मिनट के बाद ये देखिए किस तरह से आपका रोहू फिश करी तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स मेरी ये रेसिपी आपको अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप संग संग मिल जाए। और फ्रेंड्स लास्ट में 1 टेबलस्पून आप इसमें देसी घी ऐड कर दीजिए, और जो गरम मसाला पाउडर है 1 टीस्पून उसको भी ऐड कर दीजिए। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करना ना भूलना,
तो आज के लिए बस इतना ही। आप इस रेसिपी को घर में ज़रूर बनाइए और खा के मुझे कमेंट्स में बताइए। तो बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।